নমস্কার বন্ধুরা, আজ আবার আপনাদের এলাকা কাঁপাতে ও সবাইকে আনন্দ দিতে চলে এসেছে বাধিয়ানাথপুর শিবতলা থেকে শিব সাউন্ড। তাই আপনাদের তো মন দিয়ে শুনতেই হবে। চলুন তবে শুরু করা যাক। बेटा, मैं इस लाइन में सबका बाप हूँ। कई जमाने से मेरा रोवां तक नहीं हिलेगा तेरे खटारा बजाने से। बेटा, तू मूर्छित हो जाएगा मेरे डीजे की मायावी आवाज से। बड़े से बड़े तांत्रिक फेल हो जाएंगे तुझे होश में लाने से, होश में लाने से। I am branded बाबा। শিব সাউন্ড প্রেজেন্ট বাধিয়ানাথপুর শিবতলা থেকে। बेटा, हम वो शिकारी हैं जो लोमड़ियों का शिकार नहीं, शेर का शिकार करते हैं, शेर का। और जब मेरी एंट्री होती है ना, तो तेरे जैसे कुत्ते तुम दबा के भागने लगते हैं और कहते हैं, अरे भागो रे भागो, शिकारियों का बादशाह आ गया। শিব সাউন্ড প্রেজেন্ট বাধিয়ানাথপুর শিবতলা থেকে। तुम्हारे जैसे दो कौड़ी के ऑपरेटर हमारे पास फोन करके कहते हैं का पापा पापा 70 रुपया गूगल पे कर दो, हमें 70 वाली ठर्रहीवा लेना है। कोई बात नहीं बेटा, ले लो, हिसाब में कट जाएगा। एक बार फिर बोलो पापा पापा पापा। Download site djmanachida.in.